हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बनाने जा रही हूँ ग्रीन टी जो कि आपके वेट लॉस में मदद करेगी। और इसमें मैं इस्तेमाल करूँगी काली मिर्च और अदरक, और जिसमें थोड़ा सा मैं हनी डालूँगी। ये चाय आप अगर दिन में 2 बार पी सकते हैं या 2 से 3 बार भी पी सकते हैं, तो ये आपके हेल्थ के लिए बहुत फ़ायदा भी करेगी, साथ साथ आपका वेट लॉस करने में भी मदद करेगी। तो चलिए हम बनाते हैं चाय। और जिसके लिए मैंने 1 कप पानी लिया है और इस पानी को मैं पैन में बॉईल होने के लिए रख दूंगी। फ्रेंड्स, काली मिर्च जो है ये काफ़ी यूज़फुल होती है वेट लॉस के लिए भी, और साथ ही साथ इसमें बहुत एंटीऑक्सीडेंट्स भी होते हैं। ये हमारे बहुत सारे इन्फेक्शंस को हमारी बॉडी से बचाती है। और इसके साथ अगर हम जिंजर के साथ इसको कंबाइन कर लेते हैं तो इसके फ़ायदे हमें और ज़्यादा मिलते हैं। जिंजर, आप जैसा आप जानते हैं कि आजकल विंटर्स का समय चल रहा है और इसमें हमें खांसी, ज़ुकाम, थ्रोट इन्फेक्शन और भी कई तरह के कफ एंड कोल्ड की प्रॉब्लम हो सकती है। और ये दोनों चीज़ें मिलके हमको उससे लड़ने में फ़ायदा करती हैं। तो अब ये पानी मेरा ऑलमोस्ट बॉईल होने के लिए तैयार है और इसमें मैं ऐड करूँगी अप्रॉक्सीमेटली 1/4 टीस्पून पेपर पाउडर और ½ टीस्पून ग्रेटेड जिंजर। ये दोनों डालने के बाद अब मैं इसको थोड़ा सा मिक्स करूँगी और इसको मैं कम से कम 2 से 3 मिनट तक बॉईल होने दूँगी। धीरे धीरे इसमें बॉईल आना शुरू हो रहा है और अच्छी तरह से इसको हम 2 या 3 मिनट के लिए बॉईल कर लेंगे। तब तक मैं एक कप रेडी रखती हूँ और इस कप में मैं थोड़ा सा हनी डालती हूँ। हनी आपकी टेस्ट के अकॉर्डिंग आप यूज़ कर सकते हो। अगर किसी को कोई डायबिटिक है या किसी और तरह की हेल्थ प्रॉब्लम है जो हनी सूट नहीं करता, वो हनी को इसमें इस्तेमाल ना करें। लेकिन अगर आपको हनी से कोई प्रॉब्लम नहीं है तो आप इसको 1 चम्मच 1 कप चाय में डाल सकती हैं। हनी भी हम लोग का वेट लॉस करने में बहुत मदद करता है। तो मैं यहाँ पर 1 चम्मच हनी ले रही हूँ। ये मैंने यहाँ पे डाल दिया है। अब ये देखिए पानी खौलते हुए करीब करीब 2 मिनट हो गया है और अब मैं गैस को बंद कर दूंगी। और बंद करने के बाद मैं इस पानी को कप में छान लूंगी। इसको धीरे से मैं मिलाऊंगी। ये मेरी हर्बल टी जो कि ब्लैक पेपर और अदरक से बनी हुई है, ये तैयार है। और इसको आप गरम गरम ही पीजिए। कोशिश करिए कि सुबह एक बार ले लें और एक बार लंच के बाद ले लें और एक बार रात को जब भी आप डिनर करें उसके बाद 1 घंटे बाद इसको ले लें। दोस्तों, ये मेरा वीडियो है। प्रीति's पैशन चैनल को आप सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और जहाँ तक हो सके इसको शेयर भी करिए। थैंक यू सो मच।